વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલ ને જરૂરથી સબસ્ક્રાઇબ કરો વિડિયો લાઇક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઈકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા નોટિફિકેશન તમારા સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ આઠમો વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ ત્રીજો આ પાઠ નું નામ છે મત બાટો ઇન્સાન અભ્યાસ તેમાં પેલો પ્રશ્ન પ્રશ્નો કે ઉત્તર દેજે प्रश्न प्रश्न इंसान को बांटने का अर्थ क्या है जवाब इंसान को बांटने का अर्थ है सभी मनुष्य को समान दृष्टि से न देखना आज ऊंच नीच जाति पाति गोरा काला आदि भेद कर लोगों में अलगाव की भावना पैदा कर दी गई है सभी मनुष्य के रक्त में एक जैसी लालिमा तथा उनमें एक जैसी भावनाओं को अनदेखी कर केवल उनके बाहरी स्वरूप पर ध्यान दिया गया है इस प्रकार इंसान का बंटवारा किया गया है बीजो प्रश्न लोगों ने भगवान को किस प्रकार बांट लिया है जवाब कुछ लोगों के भगवान मंदिर में तो कुछ लोगों के भगवान मस्जिद में रहते हैं। कुछ लोगों ने अपने भगवान के लिए गिरजाघर बनाए हैं एक ही भगवान को लोगों ने अलग अलग ढंग से देखा है वे उनके अलग अलग तरीके से पूजा करते इस तरह लोगों ने भगवान को बांट लिया है चट्टानों के प्यास कैसे बुझाई जा सकती है जवाब चट्टान का अर्थ है वे लोग जो भेदभावों के झुलमा सहते सहते पत्थर जैसे कठोर हो गए है हमें उन लोगों के साथ समानता का व्यवहार करना है उन्हें भी अपनत्व આરોહ અવરોહ કે સાથે ગાઈ તથા સમૂહ ગાન વિદ્યાર્થી મિત્રો આ કાવ્ય ત્રણ છે જે તમારે ટેપરેકૉ અથવા તો સીડી એટલે કે તમારે આ કાવ્ય સાંભળવાનું છે અને તેની સાથે તાલ સાથે ધ્યાનથી સાંભળી અને તે પણ તમારે સાથે ગાવાનું છે અને તમારે બધા ક્લાસના બધા મિત્રોએ એટલે કે ક્લાસના બધા વિદ્યાર્થીઓ સાથે મળીને સમૂહગાન કરવાનું છે પ્રશ્ન નંબર ત્રણ નિમ્નલિખિત કાવ્ય પંક્તિ કા ભાવાર્થ બતાવીએ અહીં જે કાવ્ય પંક્તિ આપેલી છે અભિરાતો શુરી હોય હે મંઝિલ બેઠી દૂર હે ઉજિયાલા મહલો મેં બંદી હર દીપક મજબૂર હે आकाभियनो आपले भावार्थ जोवानो छे तो चलो જોઈએ દુનિયા મે સમાનતા કે ભાવના ફેલને કી અભી તો શુરુઆત હી સમાનતા કા ભાવ પૂરી તરફ ફેલને મે અભી देर હૈ ઉસકે લિયે અભી બહોત પ્રયત્ન કરને પડેંગે બિજલી કી રોશની અભી કેવલ મહોલો ધની લોગો કે ઘરો મે હી હૈ ગરીબો કે ઘરો મે અભી દીપક કી જલ રહે હૈ ગરીબો કે ઘરો મે અભી દીપક હી જલ રહે હૈ સ્વાધ્યાય पहलो प्रश्न प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहलो प्रश्न कविता के अनुसार अब तक किन चीजों का बंटवारा हो चुका है जवाब कविता के अनुसार अब तक मंदिर मस्जिद और गिरजाघर आदि के रूप में भगवान का बंटवारा हो चुका है इसी तरह भिन्न भिन्न देशों के रूप में धरती और सागर भी बांट लिए गए हैं बीजो प्रश्न किसकी मुस्कान को कोई रोन नहीं पाएगा जवाब समानता का भाव फैलने पर लोगों में परस्पर अपनत्व की खुशी होगी तब कोई किसी पर जुल्मा कर उसकी मुस्कान को रोन नहीं पाएगा नष्ट नहीं कर सकेगा त्यार प्रश्न हरी भरी धरती को कौन सी परिस्थितियां रेगिस्तान में बदल सकती है जवाब वर्षा के लगातार अभाव और भूकंप के तेज झटके धरती की हरियाली नष्ट कर सकते प्रकृति के ये रुद्र रूप हरी भरी धरती को रेगिस्तान में बदल सकते हैं। चौथो प्रश्न उजाले को बंदी बनाने का क्या अर्थ है जवाब उजाले को बंदी बनाने का अर्थ है उसे अपने अधिकार में रखना इसीलिए बिजली की रोशनी अभी धनवानों के घरों में ही दिखाई देती है गरीबों की झोपड़ियों में नहीं ત્યાર પછી પાંચમો પ્રશ્ન યહ કવિતા હમે ક્યાં સંદેશ દેતી હે જવાબ યહ કવિતા વિશ્વ કે લોકો કો સફી તરહ કે ભેદભાવ ભૂલ કર મેલ મિલાપ સે રહેને કે શીખ દેતી હે ઇસ પ્રકાર યહ હમે વિશ્વ બંધુત્વ કા સંદેશ દેતી હે ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 2 નિમ્નલિખિત શબ્દો કો શબ્દ કે ક્રમ મે લખીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં જે શબ્દો આપેલા છે તેને આપણે શબ્દ પ્રમાણે ગોઠવીએ તો તે શબ્દો આ પ્રમાણે આવશે આંગન इंसान उदास ऊपर घाटी चटान प्यासी बंदी मंजिल मुस्कान रेगिस्तान वितान सागर त्यार पे प्रश्न नंबर त्रन आज के इस आधुनिक परिवेश में संयुक्त परिवारों की जगह एकल परिवारों ने ले ली है एकल परिवार के पक्ष विपक्ष पर कक्षा में चर्चा कीजिए शिक्षक कहते हैं आज संयुक्त परिवारों की जगह अकल परिवारों की हवा चल रही है सुभाष तुम इस बारे में क्या सोचते हो सुभाष कहता है गुरुजी समय के अनुसार जो परिवर्तन होते हैं वे अच्छे ही होते हैं आज संयुक्त परिवार बुढ़े व्यक्ति की तरह ही बुढ़े और अनुपयोगी हो गए है प्रशांत कहता है गुरु संयुक्त परिवार बरगद के वृक्ष की तरह होते हैं उनका महत्व न समझने वाले ही उनकी बुराई करते हैं। सुरेश कहता है गुरुजी, हमारा परिवार एकल परिवार है पिताजी माँ दीदी और मैं बस ये चार जन ही हमारे परिवार के सदस्य घर में बड़ी शांति रहती है जब हम संयुक्त परिवार में थे तब रोज आपस में झगड़े होते थे पुरुष खर्च के बारे में और महिलाएं काम के बारे में झगड़ती थी हम शांति से पढ़ भी नहीं सकते इसीलिए मैं तो एकल परिवार ही पसंद करता हूँ कमल कहता है गुरु जी मैं भी प्रशांत की बात का समर्थन करता हूँ जब मेरी माँ बीमार हो जाती है तब मुझे बहुत काम करना पड़ता है ब्रेड खाकर ही काम चलाना पड़ता है पिताजी शाम को आते हैं, तब खिचड़ी बनती है यदि संयुक्त परिवार होता तो दादी या चाची के हाथ का खाना हमें मिल सकता था सुमन कहता है गुरुजी, एकल परिवार में बच्चे बिगड़ जाते हमारे पड़ोस का लड़का माँ बाप के न रहने पर इंटरनेट पर वह सब कुछ देखता है जो उसे नहीं देखना चाहिए बच्चों के चरित्र को बिगाड़ने में एकल परिवार जिम्मेदार है राजेश कहता है गुरुजी हमारे पड़ोस में संयुक्त परिवार है कोई बीमार होकर अस्पताल जाता है तो बारी बारी से घर के सदस्य उसकी देखभाल करते हैं क्या एकल परिवार में यह संभव है शिक्षक कहते हैं हाँ तुम्हारी बात ठीक है संयुक्त परिवार में सहयोग की जो सुविधा होती है वह एकल परिवार में संभव नहीं है परंतु परिवार की शांति और आर्थिक दृष्टि से समय की मांग एकल परिवार है तार पे प्रश्न नंबर चार अपूर्ण काव्य को पूर्ण कीजिए तो चलो जो ये। रात होने पर मैं निकलता सबको देता हूँ शीतलता मुझे देख सबके दिल बहलते बच्चे मुझे पाने